अक्सर दांतों में बहुत प्रॉब्लम है लोगों को। जैसे कुछ लौंग, मान लीजिए 40-50 लौंग आपने तवे पर हल्की सी भून के रख ली। आप खाने के बाद जिनको भी दांतों में समस्या है या जिनको गैस्ट्रिक बहुत रहती है, आप एक लौंग दिन में खाने के बाद या सुबह खाने के बाद एक लौंग मुंह में रख लें, जब उसको चूसते रहें, जब वो पूरी तरह से गल जाए तो आप उसको चबा करके खा जाएंगे। दरक सुश्रुत की यही है शिक्षा, पाकशाला से करो चिकित्सा। आपके रसोई में ही अनेक अनेक औषधियां, दिव्य औषधियां विद्यमान है। फॉर एग्जाम्पल लौंग, लवंग। देखो, लवंग के बारे में एक भ्रांति है कि लवंग गर्म होती है, लेकिन लवंग ठंडी होती है। आप लौंग का प्रयोग करके अपने कफ कोल्ड को भी ठीक कर सकते हैं। ये बड़ी एक विरुद्ध बात है, क्योंकि अक्सर कफ कोल्ड ठीक होता है गर्म चीजों से, लेकिन ये आयुर्वेद की विशेषता है कि कई सारी औषधियां ऐसी होती हैं जिनकी प्रकृति बाय नेचर वो ठंडी है, लेकिन काम करती हैं गर्म रोगों में, जो जिसमें गर्म औषधियां काम करती हैं। तो लवंग का प्रयोग आप जरूर करें। लवंग से आप अपने कफ कोल्ड को भी ठीक कर सकते हैं। मान लीजिए आपको परिवार में अक्सर कफ कोल्ड हो जाता है, बच्चों को या बड़ों को। अगर बच्चे हैं तो उनको 2 लौंग जो आपने भुनी हुई हैं, 2 लौंग को थोड़ा पीस करके थोड़ा शहद में मिला करके चटा दो आप। अगर बच्चा 5 साल से ऊपर का है, 4 साल से ऊपर का है, तो उसको 2 लौंग आप दे सकते हैं। बड़ा है तो एक 5 लौंग आप ले लें। 5 लौंग पीस करके और उसमें थोड़ा शहद मिलाया और एक बार में आपने उसको चाट लिया, प्रयोग कर लिया। इस प्रकार से 2 से 3 बार आप कर सकते हैं। तो आपका कैसा भी कफ कोल्ड हो, कफ कितने दिन का भीतर जमा हो, सब बाहर निकल जाएगा।